Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum. Today we will start lecture number 27. And the title of lecture number 27 is Designing, Organizing and Producing the Environment for Events. So today we will discuss an important thing, that is the environment of the event. The success of any event depends on the environment. Sometimes we remember only event just because of the environment. Environment means the decor, the lighting, sometimes some special effects, or sometimes the facilities that are available in the event. So today we have a lot of discussion, very simple but very important discussion relating to the environment of the event. But before we start the discussion, first we have the lecture outline. So the first thing that we are going to discuss is what are the main elements of designing an event. Then we will discuss concepts and theories relating to event design. Then we will discuss legislation and regulation in the production. And finally, what are the functional requirements for facilities and venues. So in short, although we discussed briefly in the last lecture, what sort of the requirements we have while we are arranging an event. But today we will go into the detail of very minute things. And the ultimate objective is we have a very good idea about the different facilities that we want to arrange in our event, and we have a very good control over all those activities. We are not only talking about the decor, we are talking about the rules and regulations, we are talking about the functional requirement and facilities. So let's we have our first topic of discussion, and that is the main elements of designing an event. Theming and event design. Every event has some sort of a theme, and naturally to deliver a theme you have to arrange some event design. Target audience. Who is your target audience? We should have very good idea about them. कि वो कौन लोग हैं जो कि हमारे event में participate करेंगे, उनकी क्या background है, क्या level है, क्या expectations हैं. जितना ज़्यादा आपको अपने audience के मुतालिक इलम होगा, उतने ही अच्छे तरीके से आप उनको accommodate कर सकेंगे. इसी तरह एक और चीज़ है, legislation and regulation within special effects. पहली बात तो यह है कि जी स्पेशल इफेक्ट्स होते क्या हैं, फिर यह है कि उसके आपके रूल्स रेगुलेशंस क्या कहते हैं. ये सारी चीज़ें मैं भी आपको सिर्फ इनलिस्ट कर रहा हूँ, उसके बाद नेक्स्ट स्लाइड्स में हम हर एक की डिटेल में जाएंगे. कैपेसिटी लिमिट्स, आपका जो इवेंट है उसकी मैक्सिमम कैपेसिटी कितनी है, हाउ मैनी पीपल यू कैन अकोमोडेट, ताकि अगर आपके उस कैपेसिटी से कोई भी चीज़ इंक्रीज होगी तो वो भी आपके लिए प्रॉब्लम का बाइस बनेगी, और नेचुरली इट विल ब्रिंग अ बैड और मिसमैनेजमेंट फॉर योर इवेंट. तो आपने उसको अवॉइड करना है कि आप किसी भी सूरत अपनी कैपेसिटी से ज़्यादा लोगों को अकोमोडेट ना करें. सेंसिटिविटी टू लोकल कल्चर, हम उस पर भी डिस्कशन करेंगे, क्योंकि जिस कम्यूनिटी में, जिस सोसाइटी में आप कोई भी इवेंट ऑर्गेनाइज कर रहे हैं, आप कोशिश करें कि आप उस सोसाइटी, उस कल्चर के मुतालिक कोई ऐसी बात, कोई ऐसा यानी हरकत नहीं करेंगे जिससे कि वो सोसाइटी, वो कल्चर हैव अ बैड इमेज ऑफ योर इवेंट, और समटाइम्स दे विल नॉट टॉलरेट और सपोर्ट द इवेंट. तो आपने कोशिश करनी है कि जब आप कोई इवेंट ऑर्गेनाइज कर रहे हैं तो आपको पता होना चाहिए कि आपका इवेंट जिस सोसाइटी या कल्चर में हो रहा है उसके क्या रिक्वायरमेंट्स हैं, उनके नॉर्म्स वैल्यूज़ क्या हैं, उनकी रिलीजियस बिलीव्स क्या हैं, वो किस चीज़ को पसंद करते हैं, किस चीज़ को नहीं पसंद करते. अगर आपने इस चीज़ को यानी कि रियलाइज़ नहीं किया और आपने इस चीज़ को वेटेज नहीं दी,
तो हो सकता है कि आपका एक बहुत अच्छा वेल प्लान्ड फंक्शन भी जोन्स है या इवेंट जोन्स है वो इन्हीं आपके लिए शर्मिंदगी का बायस बन जाए। रेगुलेशंस ऑफ इवेंट वेन्यूज, सिमिलरली जब आप कोई भी इवेंट वेन्यू चूज करते हैं उसके भी कोई ना कोई रूल्स रेगुलेशंस होते हैं। अगर आप कोई गवर्नमेंट प्लेस पे कर रहे हैं तब भी आप पे कुछ रूल्स रेगुलेशन अप्लाई होते हैं, अगर आप पब्लिक प्लेस पे कर रहे हैं तब भी होते हैं, अगर आप किसी इवेंट एक्सपो या किसी बिल्डिंग में अपना कर रहे हैं तो तब भी आप पर उसकी जो बिल्डिंग के जो ऑनर्स हैं उनकी तरफ से जो भी रूल्स रेगुलेशन है वो अप्लाई होते हैं। तो आपने कोशिश ये करनी है, देखिए यहाँ पर जो फर्स्ट स्लाइड में एक चीज़ बड़ी क्लियर करना चाहता हूँ कि जब हम कोई भी इवेंट ऑर्गेनाइज करते हैं तो हमारी पूरी कोशिश ये होनी चाहिए कि हम कोई ऐसा काम ना करें जिसकी वजह से किसी को भी किसी किस्म की कोई शिकायत का मौका मिले। आप कोई वायोलेशन नहीं करते, आप अपने एनवायरनमेंट को बिल्कुल डिस्ट्रॉय नहीं करते, आप अपने पार्टिसिपेंट्स को जो है रिस्पेक्ट देते हैं, डिग्निटी देते हैं, उनके स्टेटस के मुताबिक आप अरेंजमेंट करते हैं, आपकी पूरी कोशिश होती है कि आप एक रिस्पॉन्सिबल ऑर्गेनाइजेशन के तौर पर इवेंट ऑर्गेनाइज कर रहे हैं। और रिस्पॉन्सिबल ऑर्गेनाइजेशन वो होती है कि जो अपनी सोसाइटी का हर लिहाज से ख्याल रखती है, उनकी सेंटिमेंट्स का, उनकी सेंसिटिविटी का, उनकी बिलीफ्स का, और यही चीज़ आपसे एक्सपेक्ट की जा रही है। अगर आप इन सब चीज़ों को फॉलो करेंगे देन नेचुरली यू हैव अ सक्सेसफुल इवेंट। कॉन्सेप्ट्स एंड थ्योरीज रिलेटिंग टू इवेंट डिज़ाइन, अब देखें कि इवेंट डिज़ाइन के मतलब भी डिफरेंट कॉन्सेप्ट्स भी हैं, थ्योरीज भी हैं, हम उनमें से कुछ डिस्कस करेंगे ताकि हमें कुछ समझ आ सके ये थ्योरीज और कॉन्सेप्ट्स क्या हैं, और अगर हमें इवेंट डिज़ाइन पर काम करना है तो हम इसको कैसे करेंगे। थीमिंग एंड ब्रांडिंग इन इवेंट डिज़ाइन, ये हमने लास्ट स्लाइड में भी पढ़ा था कि जी आपका कोई थीम होना चाहिए, फिर हमने ये भी पढ़ा था कि जी आपने इसको इवेंट को डिज़ाइन करना है। अब हम कह रहे हैं कि जी थीमिंग भी होनी चाहिए और आपकी ब्रांडिंग भी होनी चाहिए, किस में, आपके इवेंट डिज़ाइन में। पहली बात तो यह है कि थीमिंग होती क्या है। थीमिंग विजुअल स्पेक्टल्स क्रिएटेड बाई आर्टिफैक्ट्स एंड सिम्बल्स दैट इमेजिनेटिवली री इन्फोर्सेज अ स्पेशल एटमोसफेयर। देखिए आपका थीम्स होते क्या है, थीम्स आपके ये है कि आप यानी कि विजुअली एक इन्वायरमेंट क्रिएट करते हैं जो कि आपको रिजेम्बलेंस देती है किसी ना किसी चीज़ के साथ। जैसे सपोज आई वॉन्ट टू क्रिएट अ थीम ऑफ लाइक ओशंस थीम, अब मैं क्या करूँगा कि मैं फिर वहाँ पर ओशंस यानी कि जो समुंदर से रिलेटेड चीज़ें हैं उस किस्म का मैं एक कि वहाँ पर मेरे कलर्स भी जो से वैसे ही होंगे, मैं वहाँ पर आपकी जो सी लाइफ उसको हाईलाइट करूँगा, उसके कलर्स जो हैं आपको वहाँ पर डिफरेंट यानी कि वाटर फॉर्मेशंस मिलेंगी, और कोशिश ये होगी कि आपको मेरे थीम के अंदर हर जगह पर ये है कि वो चीज़ नज़र आए। इस तरह थीम्स आपके बहुत यानी कि डिफरेंट तरह के भी हो सकते हैं, लेकिन आपका जो भी थीम है आपकी वहाँ पर उसकी रिफ्लेक्शन नज़र आनी चाहिए। और थीमिंग की जो डेफिनेशंस हैं, अकॉर्डिंग टू द डेफिनेशन ऑफ थीमिंग, विजुअल स्पेक्टल्स क्रिएटेड बाय आर्टिफैक्ट्स एंड सिंबल्स दैट इमेजिनेटिवली रीइंफोर्स अ स्पेशल एटमॉस्फेयर, इज नेचुरली वो तो नहीं है। जैसे आपका थीम हो सकता है कि कोई डेजर्ट हो, अब वो डेजर्ट तो नहीं है, हो सकता है कि जहाँ पर आप अरेंज कर रहे हैं वो एक बहुत लश ग्रीन और वहाँ पर बहुत ज़्यादा ग्रीनरी हो, लेकिन क्योंकि आपका थीम जो है वो बेस कर रहा है कि एक डेजर्ट पे, तो फिर वहाँ पर आपको उन्हीं चीज़ों को हाईलाइट करना है, इनकॉर्पोरेट करना है कि तब जब लोग आपके वहाँ पर आए तो उनको फौरन समझ आ जाए कि आपका जो थीम जो है इट्स जस्ट लाइक अ डेजर्ट। या अगर आपका थीम जो है वो कोई जंगल किंगडम है तो बेशक आप किसी डेजर्ट में भी अपना इवेंट ऑर्गेनाइज कर रहे हैं तो फिर उसको आपको कन्वर्ट करना पड़ेगा थ्रू आर्टिफैक्ट्स और सिंबल वेयर द पीपल आर एबल टू विजुलाइज के इट्स बेसिकली अ जंगल किंगडम थीम। इसी तरह हम ब्रांडिंग की बात करेंगे, ब्रांडिंग अ लोगो कंपनी नेम प्रोडक्ट स्टेटमेंट। हम जब कोई भी इवेंट ऑर्गेनाइज करते हैं तो हम उसके अंदर उस जो है कंपनी या जो ऑर्गेनाइजेशन जो कि इवेंट ऑर्गेनाइज कर रही होती है वो अपने
ब्रांड्स को जरूर इनकॉर्पोरेट करती है, और इनकॉर्पोरेट कैसे करेंगे, नेचुरली थ्रू देयर लोगो, कंपनी नेम और द कलर्स और द प्रोडक्ट स्टेटमेंट. सो इट्स वेरी इंपॉर्टेंट व्हाइल यू आर मैनेजिंग योर इवेंट, यू शुड हैव सम सॉर्ट ऑफ अ थीम एंड यू इनकॉर्पोरेट योर ब्रांडिंग इनटू योर इवेंट. टारगेट ऑडियंस, मार्केट, द मार्केट शुड बी मेजरेबल, सोशो इकोनॉमिक स्टेटस, जेंडर. देखिए, जब आप कोई इवेंट ऑर्गेनाइज करते हैं तो आपके सामने एक टारगेट ऑडियंस होती है, आप चाहते हैं कि मैक्सिमम लोग जो है आपके इवेंट में पार्टिसिपेट करें. अब उसके लिए बहुत ज़रूरी है, पहली बात तो यह है कि आपको अपने टारगेट मार्केट का बखूबी इल्म हो, और फिर दूसरा यह है कि आपकी जो टारगेट मार्केट है वो मेजरेबल होनी चाहिए ऑन द बेसिस ऑफ सोशो इकोनॉमिक स्टेटस, जेंडर और एनी अदर क्राइटेरिया. सो वेयर यू कैन आइडेंटिफाई हु इज योर टारगेट मार्केट. सिमिलरली द मार्केट शुड बी इकोनॉमिकली सस्टेनेबल. देखें, आप जो भी अपना टारगेट मार्केट डिफाइन कर रहे हैं उसके लिए वही सिंपल रूल्स हैं जो आप अपनी प्रोडक्ट पॉइंट ऑफ व्यू से करते हैं, इवेंट पॉइंट ऑफ व्यू से भी आपको उन्हीं चीज़ों का ख्याल रखना है. अब उसमें से देखें, एक तो पहली बात यह है कि आपकी जो टारगेट मार्केट है वो मेजरेबल होनी चाहिए, फिर उसके अलावा यह है कि इकोनॉमिकली सस्टेनेबल होनी चाहिए, कि अगर आपकी टारगेट मार्केट आपका इवेंट अफोर्ड नहीं कर सकती या उसमें पार्टिसिपेट नहीं कर सकती या आप उसको क्लियरली मेजर नहीं कर सकते, तो फिर आपके लिए बहुत सारे इश्यूज अराइज होंगे. इसी तरह दी मार्केट शुड बी एसेसेबल टू मार्केटिंग कम्युनिकेशन चैनल्स. अगर आप मार्केटिंग कम्युनिकेशन चैनल से आप कोई भी आप मैसेज कम्युनिकेट करना चाहते हैं, तो अगर आपके टारगेट मार्केट वेल डिफाइन होगी तो फिर आप उसके लिए एक स्पेसिफिक मार्केटिंग कम्युनिकेशन मैसेज क्रिएट कर सकेंगे. देखिए, मुझे अगर मालूम ही नहीं कि मेरे टारगेट मार्केट क्या है या उस टारगेट मार्केट के मुताबिक मैं अपना मैसेज ना क्रिएट कर सकूं, तो कैसे मैसेज कम्युनिकेट होगा. ये इसी तरह है कि अगर आप सपोज यूथ को एड्रेस करना चाह रहे हैं, तो आपको अपना मैसेज जो है वो यूथ की एक्सपेक्टेशंस के मुताबिक आपको बनाना है. अगर आपका मैसेज जो है वो क्या नाम है किड्स के लिए है, छोटे बच्चों के लिए है, तो फिर आपको अपने मैसेज को वैसे ही डिवेलप करना है. क्या आपका मैसेज एग्जीक्यूटिव्स के लिए है, क्या आपका मैसेज हाउसवाइफ्स के लिए है, क्या आपका मैसेज एक पर्टिकुलर टारगेट मार्केट के लिए है. जो भी आपका टारगेट मार्केट है, आपका मैसेज उसी ही तरह का होना चाहिए. द मार्केट शुड बी रियलिस्टिकली एक्शनेबल बाय द इवेंट ऑर्गेनाइजर. देखिए, सारी यहाँ पर जो डिस्कशन है टारगेट ऑडियंस से रिलेटेड और आगे ब्रैकेट में मार्केट लिखा हुआ है. देखिए, अगर आपकी मार्केट जो सी है उसका साइज सही नहीं है, अगर आप उसको डिस्टिंग्विश नहीं कर सकते, अगर आप उसको मेजर नहीं कर सकते, अगर आपके लिए वो वायबल नहीं है, अगर आपके लिए वो एक्शनेबल नहीं है, अगर आपकी वो टारगेट मार्केट है जिसके लिए आप कोई मैसेज क्रिएट नहीं कर सकते, तो फिर आपके लिए बहुत सारे इश्यूज आएंगे और आप उनको मैनेज नहीं कर पाएंगे. इसलिए जब आप अपने टारगेट मार्केट डिफाइन करें तो आप कोशिश करें कि उसमें ये सारे क्राइटेरियाज हों. जब ये सब क्राइटेरियाज होंगे तो आपको एडवांटेज क्या होगा, आपको एडवांटेज ये होगा कि आप उनके लिए स्पेसिफिक स्ट्रेटजीज बना सकेंगे. देखिए, स्ट्रेटजीज कब बनती हैं, जब मैं अपने टारगेट मार्केट या जिसके लिए मैं स्ट्रेटजी बनाने जा रहा हूँ मैं उसको जानता हूँ. ये इसी तरह ही है कि ना, आपका एक दोस्त है, अगर आप उसको समझते हैं, जानते हैं, तो उसके लिए आप अच्छी यानी स्ट्रेटजीज बना सकेंगे. स्ट्रेटजीज मुराद कि आप वो काम करेंगे कि जिससे वो खुश हो, हैप्पी हो, आपको एडमायर करें. वो खाना में क्या पसंद करता है, वो घूमने में क्या उसको चाहिए, उसके लिए क्या कौन सी चीज़ जो सी उसको खुश करती है और कौन सी चीज़ें उसको बुरी लगती हैं, तो आप उसी तरह ही फिर आप उसको ट्रीट करेंगे. अगर आपने उसको खुश करना है या आपने उसको नाराज करना है, अगर आपका ऑब्जेक्टिव यही है कि आपने उसके चेहरे पे मुस्कुराहट लेकर आनी है, तो इसके लिए बहुत ज़रूरी है कि वो किन चीज़ों से खुश होता है और उसके चेहरे पर कैसे मुस्कुराहट आ सकती है. सेम विल अप्लाई ऑन लार्जर स्केल विद द टारगेट ऑडियंसेस. इफ यू नो योर टारगेट ऑडियंसेस, देन योर जॉब विल बिकम वेरी इजी एंड यू कैन अकोमोडेट देम. बट
In any case, if you don't know about your target audiences, then even you will not be able to create a single message that attracts your target audience. Four main groups of legislation and regulations in the production. अब ये कौन कौन से फोर मेन ग्रुप्स हैं? द फर्स्ट वन इज स्पेशल इफेक्ट्स, नंबर टू कैपेसिटी लिमिटेशंस, नंबर थ्री सेंसिटिविटी टू लोकल कल्चर, नंबर फोर रेगुलेशन ऑफ इवेंट वेन्यूज. देखें इस स्लाइड में उसने फोर मेन ग्रुप्स को डिस्कस किया है और ये चारों के चारों ग्रुप्स जो से हैं इनकी आगे फर्दर एक्सप्लेनेशन है. लेकिन ये ब्रॉडली डिवाइडेड जो ग्रुप्स हैं आपने इनका ख़ास तौर पर ख्याल रखना है और आपने कोशिश करनी है कि हर ग्रुप को उतनी ही अहमियत दें कि जहाँ जितनी की उसको ज़रूरत है. फिर क्या होगा अगर आप इन सारे चीज़ों को कंसिडर करेंगे, उसको ड्यू एक्नॉलेज करेंगे, उसको यानी अंडरस्टैंड करेंगे और उसको इनकॉर्पोरेट करेंगे अपने इवेंट में, देन यू विल नॉट हैव एनी इशू. लेकिन अगर आप इनको समझ नहीं पाए, आपने इसको उस तरह इनकॉर्पोरेट नहीं किया अपने इवेंट में, तो फिर हो सकता है कि आपका इवेंट जो है वो उस तरह सक्सेसफुल ना हो सके. तो अभी नेक्स्ट स्लाइड्स में हम वन बाय वन करके इसको डिस्कस करते हैं, जहाँ पर जाके हमें पता चलेगा कि स्पेशल इफेक्ट्स क्या हैं, कैपेसिटी लिमिटेशन से हमारी क्या मुराद है, सेंसिटिविटी ऑफ लोकल कल्चर कितना इम्पॉर्टेंट है और रेगुलेशन ऑफ इवेंट वेन्यूज जो हैं उससे हम क्या समझते हैं. सबसे पहले हम डिस्कस करेंगे स्पेशल इफेक्ट्स. देखिए वैसे तो बज़ाहिर इट्स क्लियर कि आप जो भी इफेक्ट्स हैं उसमें अगर जब आप कोई एडवांस फॉर्म को एक्स्ट्रा करते हैं तो इट विल बिकम स्पेशल इफेक्ट्स यूज्ड टू एंटरटेन एंड क्रिएट अ स्पेसिफिक एटमॉस्फेयर. देखिए अब आपने अपने इवेंट में एक स्पेसिफिक एनवायरनमेंट क्रिएट करना है तो उसके लिए फिर आपको कुछ ना कुछ स्पेशल इफेक्ट्स उसमें डालने पड़ेंगे. अनदर थिंग इन स्पेशल इफेक्ट्स इज स्मोक. Suppose if you want to create a special effects, and most of the times we also see in the events, especially अगर आप जो musical programs होते हैं आपने उसमें अक्सर देखा होगा कि जब कोई band perform कर रहा है, कोई singer perform कर रहा है, उसमें music में you know, definitely instrument बज रहे हैं, आपका जो singer है vocalist जो है वो perform कर रहा है. लेकिन special effects में क्या है, आपने देखा होगा उसमें कभी लेजर्स आ जाती हैं, कभी स्मोक्स होते हैं, आपकी स्मोक्स गन्स होती हैं जिसमें से स्मोक निकल रही होती है. अब ये सारे क्या हैं कि ये आपके स्पेशल इफ़ेक्ट्स हैं और बाज़ औक़ात आप इवेंट्स में जान डालने के लिए, उसको ज़्यादा एंटरटेनमेंट उसमें क्रिएट करने के लिए, उसको ज़्यादा अच्छे तरीके से उसको रन करने के लिए आप उसमें जो भी कोई चीज़ एक्स्ट्रा करते हैं तो वो आपके स्पेशल इफ़ेक्ट्स में आएंगी. जिसमें एक बहुत कॉमन प्रैक्टिस है कि जिसमें आप स्मोक जो है वो प्रोड्यूस करते हैं. इसके अलावा आपका एक और है दैट इज़ बबल मशीन्स, जहाँ पर आप बबल मशीन्स को यूज़ करते हैं, वो कंटिन्यूसली बहुत ज़्यादा बबल्स बना के वो वहाँ पर छोड़ देते हैं. और ये सारी चीज़ें जैसे स्मोक है, बबल्स हैं और इसके अलावा कुछ और भी हैं, ये आपके वहाँ इवेंट में एक नई जान डाल देते हैं. जब आप उसको ख़ास इंटरवल के बाद इनकॉर्पोरेट करते हैं तो आपके ऑडियंस जो हैं वो इसको बहुत ज़्यादा इंजॉय करते हैं. इसी तरह स्पेशल इफेक्ट्स में एक और चीज़ है दैट इज़ वाटर फाउंटेन्स. बाज़ औक़ात आपने उसके अंदर फाउंटेन्स बनाए हुए होते हैं और वो फाउंटेन्स जो हैं वो डिफरेंट फॉर्मेशंस चेंज भी कर रहे होते हैं, उसके अंदर लाइट्स भी होती हैं, उसके कलर्स भी चेंजेस हो रही होती हैं, उसकी जो फाउंटेन की जो फॉर्मेशन जो सी है बाज़ औक़ात वो भी चेंज हो रही होती है. तो ये सारी चीज़ें जो सी हैं ये आपके स्पेशल इफेक्ट्स में आएंगे. इसके अलावा पायरोटेक्निक्स और लेज़र्स, ये भी अब एक यानी कि एडवांस फॉर्म है टेक्नोलॉजी की, ये जहाँ पर आप डिफरेंट लेज़र रेज से आप इम्पेक्ट क्रिएट करते हैं, आप उसे पिक्चर्स भी बना रहे होते हैं, आप उसे डिफरेंट यानी कि वेव से आप डायरेक्शंस भी उसमें हैं, कुछ एब्स्ट्रैक्ट किस्म की आप वहाँ पे परफॉर्मेंस दे रहे होते हैं. कहने का मकसद ये है कि जब आप अपने किसी भी इवेंट में कोई भी नई चीज़ आप शक उसमें स्मोक इंट्रोड्यूस करवा रहे हैं, बबल मशीन्स को यूज़ करवा रहे हैं, लेज़र्स को यूज़ करवा रहे हैं, वाटर फाउंटेन्स कर रहे हैं या कोई और,
ये सारे जितनी भी चीजें हैं ये आपकी आएंगी स्पेशल इफेक्ट्स में। कैपेसिटी लिमिट्स की अगर हम बात करेंगे तो कैपेसिटी लिमिट्स से मुराद है द नंबर ऑफ पीपल हु कैन सेफली एंटर सर्कुलेट एंड एग्जिट एन इवेंट। देखिए ये बहुत जरूरी है। अभी रिसेंटली अगर आप देखें बहुत सारी एग्जाम्पल हैं हमारे कंट्री में भी और डिफरेंट हम और भी कंट्रीज में देखते हैं, स्पेशली जब आपकी कहीं पर रिलीजियस गैदरिंग होती है कि जहाँ पर बहुत ज़्यादा लोगों की इन्वॉल्वमेंट होती है तो वहाँ पर बाज़ुका जो है वो को डिस्टर्बेंस क्रिएट हो जाती है, इसको हम कहते हैं जी भगदड़ मच गई, और उसमें हमें मालूम है कि बाज़ुका अच्छा खासा नुकसान हो जाता है यानी कि ह्यूमन लाइफ्स का, तो ये कोई अच्छी बात नहीं है। अब इसकी रीज़न क्या है कि ये क्यों हुआ, उसकी सिर्फ और सिर्फ एक रीज़न है कि जब आपके किसी भी इवेंट में या प्रीमिसेस में एक सर्टन लेवल से ज़्यादा लोग आ जाएंगे तो फिर वहाँ पर इस किस्म की यानी कि एक्सीडेंट होने का जो चांसेस हैं वो बढ़ जाते हैं। इसीलिए यहाँ पर ये बहुत ज़रूरी है कि आप एक वर्किंग करते हैं, आप एक प्लान करते हैं कि एक सर्टन प्रीमिसेस में एक वक्त में कितने लोग होने चाहिए और आप पूरी कोशिश करते हैं कि किसी सूरत में वहाँ पर उससे ज़्यादा लोग ना हो। उसकी रीज़न ये है कि अगर क्या नाम नंबर ऑफ पार्टिसिपेंट्स और पीपल एक्सीड बियॉन्ड द कैपेसिटी ऑफ दैट प्रीमिसेस इफ एनीथिंग गोज रॉन्ग दे विल नॉट बी एबल टू कम आउट और दे विल नॉट बी एबल टू गेट एग्जिट। तो जहाँ पर भी कोई एक्सीडेंट होता है या जहाँ पर हैवी कैजुअलिटीज़ होती हैं तो वहाँ पर एक कॉमन फैक्टर यही होता है कि कैपेसिटी से ज़्यादा लोग जो से वहाँ पर मौजूद थे, और जब कोई ऐसा काम हुआ कि जब उनको वहाँ से निकालना था तो अनफॉर्चुनेटली वहाँ से उनको निकाला ना जा सका और इस तरह यानी कि नुकसान ज़्यादा हुआ। मैं आपसे छोटे से अपने पर्सनल एक्सपीरियंस के बेस पर एक बात आपसे शेयर करूँगा। जब मैं अपनी यानी यूके में यूनिवर्सिटी में पढ़ रहा था तो वहाँ पर जब कभी वो यूनिवर्सिटी में ओरिएंटेशन सेशंस अरेंज करते थे तो मुझे भी चांस मिला उन ओरिएंटेशन सेशन में पार्टिसिपेट करने का, उनको ऑर्गेनाइज करने का। तो मैं बड़ा हैरान होता था कि जब वो प्लान कर रहे होते थे कि यहाँ पर हमारे बड़े कॉमन प्रैक्टिस है, हम भी ये काम अपनी यूनिवर्सिटीज़ में करते हैं, लेकिन शायद हम कभी इतनी डिटेल में नहीं गए जैसे कि वो लोग। कैपेसिटी की भी हम बात कर रहे हैं तो मैंने खुद आई एम पर्सनली विटनेस ऑफ ऑल दीज थिंग्स इन प्रैक्टिकली। तो मैं बड़ा हैरान होता था कि वो वहाँ पर देखते थे कि एक रूम में कितने लोगों की गुंजाइश है, और एज ए ऑर्गेनाइजर हमें स्ट्रिक्टली इस बात पे यानी कि हमें ये बात बताई जाती थी, हमारे यानी कि माइंड में ये बात बैठा दी जाती थी कि सपोज उस कमरे में एक वक्त में किसी भी सूरत में लेट से कि जी 10 से ज़्यादा लोग नहीं होने चाहिए, दिस इज़ द मैक्सिमम कैपेसिटी। और बीइंग ऑर्गेनाइजर इट्स योर रिस्पॉन्सिबिलिटी कि इफ़ देर आर 10 पीपल्स इनसाइड द रूम यू विल नॉट अलाउ द 11th पीपल टू एंटर अनटिल और अनलेस उन 10 लोगों में से कोई एक जो है वो कमरे से बाहर ना निकल आए। सिमिलरली जब वो किसी रूम की बात करते थे तो वो ये मेक श्योर करते थे कि क्या इस रूम में एंट्री और एग्जिट के प्रॉपर रास्ते हैं। अगर किसी रूम में सिर्फ एंट्री का रास्ता है और एग्जिट का रास्ता नहीं तो वो उसको कंसीडर नहीं करते थे और वहाँ पर किसी किस्म की कोई एक्टिविटी प्लान नहीं करते थे, क्योंकि वहाँ पर एक कॉमन यानी ये अंडरस्टैंडिंग है कि अगर कोई भी चीज़ अनफॉर्चुनेटली कोई भी एक्सीडेंट हो जाता है तो यहाँ से लोग एग्जिट कैसे करेंगे, क्योंकि यहाँ पर सिर्फ एक एंट्री का रास्ता है, एग्जिट का तो आपने रास्ता रखा नहीं हुआ। अब आप भी बड़े हैरान होंगे कि ये क्या बात हुई कि जिस रास्ते से दाखिल हो रहे हैं वहीं से बाहर निकल आए, यही डिफरेंस है। इसीलिए हमारे यहाँ पर एक्सीडेंट्स बहुत ज़्यादा होते हैं, हमारे यहाँ पर मिसहैप्स बहुत ज़्यादा होते हैं और उसमें लॉसेस भी कहीं ज़्यादा होते हैं इसके मुकाबले में उन कंट्रीज़ में। पहली बात तो ये है कि इस किस्म के जो एक्सीडेंट्स हैं मिसहैप्स हैं उनकी रेशियो बहुत कम है, और अगर कभी ऐसा कुछ हो भी जाए तो हैरान कुन तौर पे वहाँ पर नौबत यहाँ तक नहीं आती जैसे कि हमारे यहाँ पर कैजुअलिटीज़ या जो लोग सफ़र करते हैं
उनकी तादाद बहुत ज़्यादा होती है। अब रीज़न क्या है कि वो लोग प्लान करते हैं, हर चीज़ को मेक श्योर करते हैं, प्रॉपर आपके एंट्री एग्ज़िट के रास्ते होते हैं, आपको बताया जाता है कि जी इन केस ऑफ़ फायर, इन केस ऑफ़ एनी प्रॉब्लम आपने क्या करना है। वहाँ पर बहुत सारे लोग होते हैं कि जो आपको हेल्प कर सकते हैं, आपको सपोर्ट कर सकते हैं, आपको फैसिलिटेट कर सकते हैं। अगर वो एक कमरे की यानी कि नंबर ऑफ पीपल की कैपेसिटी को मेजर कर सकते हैं, तो ये कैसे मुमकिन है कि जब वो कोई इवेंट ऑर्गेनाइज करेंगे तो वो उसकी कैलकुलेशन नहीं करेंगे। तो यहाँ पे भी आपको सिर्फ ये बताना है कि आपने भी क्या करना है कि आपने ये देखना है कि आपकी जी कैपेसिटी लिमिट क्या है, और आपने मेक श्योर करना है कि किसी सूरत में भी आपकी कैपेसिटी लिमिट से ज़्यादा लोग एक वक्त में एक मखसूस जगह पर मौजूद ना हो। अगर ऐसा होगा तो वो खुद ब खुद एक यानी कि एक चांस बन जाएगा किसी किस्म का भी कोई मिसहैप होने का। तो आपने अपने इवेंट में इन चीज़ों को अवॉइड करना है ताकि आपका इवेंट जो है वो एक अच्छा और सक्सेसफुल इवेंट बने और उसका एक पॉजिटिव इमेज डेवलप हो। इन द यूएस यूजुअली एस्टेब्लिश्ड एंड इन्फोर्स बाय द लोकल फायर मार्शल। अब देखिए बात यह है कि जैसे ये मैंने स्पेशली इस लाइन को इनकॉर्पोरेट किया कि एडवांस कंट्रीज में क्या है कि रूल्स रेगुलेशंस हैं, जिससे हमें यहाँ पर ये मालूम ही नहीं कि अगर एक रूम जो है लेट्स से कि जो उसका साइज़ 10x20 है तो उसमें कितने लोग एक वक्त पर होने चाहिए, या अगर एक रूम जो है उसमें सिर्फ एंट्री का रास्ता है उसमें एग्जिट नहीं है तो उसको क्यों नहीं यूज़ किया जाता। हमारे अक्सर अगर आप रूम देखें यहाँ पर हमारे यानी कि इंस्टीट्यूशंस में देख लें, ऑफिस में देख लें, उसमें एंट्री और एग्ज़िट के प्रॉपर रास्ते नहीं होते, वहाँ पर डायरेक्शंस नहीं होती हैं, वहाँ पर फायर फाइटिंग के इक्विपमेंट नहीं होते हैं, वहाँ पर कोई ऐसी फैसिलिटी नहीं होती कि जिसमें अगर खुदा न खास्ता कोई काम गलत हो जाए तो उसको हम हैंडल और मैनेज कर सकें। लेकिन यहाँ पर क्या है कि वहाँ पर रूल्स रेगुलेशंस हैं और वो मेक श्योर करते हैं कि जो इवेंट ऑर्गेनाइज़र है वो उन सारे रूल्स रेगुलेशंस को फॉलो करें, और ये जो रिस्पॉन्सिबिलिटी है वो किसकी है, ये लोकल फायर मार्शल की है कि जो फायर फाइटिंग या फायर ब्रिगेड को जो है वो रिप्रेजेंट कर रहा होता है। सेंसिटिविटी टू लोकल कल्चर, हमने इसको भी शुरू में डिस्कस किया था। अगेन इट्स वेरी इंपॉर्टेंट कि आप जो लोकल कल्चर है उसकी जो सेंसिटिविटी है उसको आप ज़रूर जहन में रखें। उसमें सबसे इम्पॉर्टेंट चीज़ जो सी है वो आपका है रिलीजन। देखिए आप किसी भी कंट्री में हो, किसी भी बिलीफ से आपका ताल्लुक़ हो, आपको कोई राइट नहीं बनता कि आप किसी दूसरे रिलीजन के लोगों के लिए कोई बुरा लफ्ज़ इस्तेमाल करें या उनको बुरा भला कहें या उनके जो भी हैं उनको जो उनके रिलीजन उनके लीडर्स हैं या उनके जो आप समझ लें कि जी गॉड्स हैं, देवता हैं या जिनको उनको मानते हैं उनके मुतल्लिक कोई भी बुरा लफ्ज़ इस्तेमाल करें। बीइंग अ मुस्लिम, इस्लाम ने भी इसकी मान्यत है, इस्लाम कभी भी इस चीज़ को पसंद नहीं करता कि आप किसी भी मज़हब को बुरा भला कहें या उसके पैरोकारों को या उनके जो ऊपर लीडर्स हैं उनको लिए आप बुरे अल्फाज इस्तेमाल करें। तो यही चीज़ जो सी है कि यहाँ पर भी जब आप इवेंट ऑर्गेनाइज कर रहे हैं तो उसमें जब आप सेंसिटिविटी टू लोकल कल्चर है तो उसमें सबसे इम्पॉर्टेंट चीज़ ये है कि आपने वहाँ का जो रिलीजन है उसको किसी किस्म के उस यानी आपने उसके साथ कोई ऐसी कोई लफ्ज़ कोई ऐसी हरकत नहीं करनी कि जहाँ पर लोगों को ये फीलिंग आए कि आपने उनकी तोहीन की है। ये एक इम्पॉर्टेंट फैक्टर है। उसके अलावा डायट्री रिस्ट्रिक्शंस, हमें मालूम है कि हर रिलीजन में कुछ ना कुछ डायट्री रिस्ट्रिक्शन है, जैसे कुछ लोग जो से हमारे इस्लाम में कुछ हलाल और हराम की तमीज़ है, जो हलाल चीज़ें उनको आप यूज़ कर सकते हैं लेकिन हराम चीज़ों के पास जाने की भी मान्यत है, आप उनको किसी सूरत उनको इस्तेमाल करने का तसव्वुर भी नहीं कर सकते। इसी तरह बाकी रिलीजन में भी है, जैसे हमें मालूम है कि हमारे नेबरिंग कंट्री में जो हिंदू हैं वो हम सबको मालूम है, हम अक्सर कोट करते हैं कि वो वेजिटेरियन होते हैं, वो गोश्त नहीं खा सकते। इस तरह किसी मज़हब में कोई रिस्ट्रिक्शन है, किसी में कुछ, तो आपने इस चीज़ का भी ख्याल रखना है कि अगर किसी कल्चर में कुछ फॉलोअर हैं जिनकी कुछ डायट्री रिस्ट्रिक्शंस हैं
वो उस चीज़ पे बिलीव नहीं करते या उनके वो रिलीजन में वो एक्सेप्टेबल नहीं है, तो आप उसके खिलाफ कोई काम नहीं करेंगे कि जहाँ पर उनको जाके ये फीलिंग आए कि आपने उनकी जो बिलीव्स हैं, ये जो रिलीजियस उनकी जो बिलीव्स हैं, उसको आपने यानी डिस्टर्ब किया है या उसको आपने उनका मजाक उड़ाया है। तो ये सारी चीज़ें जो उनसी हैं, इनका आपने ख्याल रखना है। यूज़ ऑफ लैंग्वेज, देखिए जो लैंग्वेज आप यूज़ करते हैं, ये इसी तरह ही है कि हर तरह की लैंग्वेज हर जगह पर नहीं चलती। आप जब अपने फ्रेंड सर्कल में होते हैं आप किसी और तरह बात करते हैं, लेकिन जब आप अपने फैमिली में होते हैं फिर हमारी लैंग्वेज कुछ और होती है, फिर जब हम अपने बड़ों से बात करते हैं हम कुछ और तरह बात करते हैं, छोटों के साथ बात करते हैं तो हमारा अंदाज़ गुफ्तगू डिफरेंट होता है। हम जिस तरह अपने साथ साथ से बात करते हैं वैसे हम अपने क्लास वालों से नहीं करते। तो यही चीज़ है कि आप कौन सी लैंग्वेज यूज़ कर रहे हैं, किस किस्म के अल्फाज इस्तेमाल कर रहे हैं, और आप कोई ऐसी लैंग्वेज, कोई ऐसा वर्ड या कोई ऐसा जेस्टर या ऐसा कोई स्लैंग यूज़ नहीं करते जो कि आपके कल्चर के साथ मैच नहीं करता हो। आपकी पूरी कोशिश होनी चाहिए कि आप एक पॉजिटिव इमेज क्रिएट करें, आप एक अच्छी एनवायरनमेंट क्रिएट करें, आप सेंसिटिविटी शो करें टूवर्ड्स अ पर्टिकुलर कल्चर, एंड यू विल नॉट से, यू विल नॉट डू एनीथिंग, एंड यू विल नॉट शो विद योर एक्शंस, लैंग्वेज, वर्ड सिलेक्शंस दैट क्रिएट प्रॉब्लम फॉर द लोकल कल्चर। ट्रीट ऑल ऑफ दीज फैक्टर्स विद रिस्पेक्ट एंड सेंसिटिविटी। अगेन आपसे एक ही रिक्वेस्ट है कि आप जो रिलीजन है, डाइटरी रिस्ट्रिक्शन है, यूज़ ऑफ लैंग्वेज है, रिगार्डलेस वो सही है या गलत है, क्योंकि इसका हम फैसला हम नहीं कर सकते, लेकिन आपसे सिर्फ एक ही रिक्वेस्ट है कि आप हर एक रिलीजन के फिरके के मानने वाले की जो भी उसकी बिलीफ है उसकी रिस्पेक्ट करें और खामखा उसमें इंटरफेयर नहीं करें। देखें, क्योंकि आपका मकसद यह है कि आपने एक सक्सेसफुल इवेंट क्रिएट करना है, आपने किसी किस्म की सोसाइटी के अंदर कोई बिगाड़ नहीं पैदा करनी, अपने लिए कोई नेगेटिव फीलिंग क्रिएट नहीं करनी। अगर आप ऐसा करेंगे तो हो सकता है वो आपके इवेंट को भी डिस्टर्ब करें। रेगुलेशंस ऑफ इवेंट वेन्यूज, हमारा जो फोर्थ कंपोनेंट है दैट इज रेगुलेशंस ऑफ इवेंट वेन्यूज, एंड हेयर वी विल डिस्कस द लोकेशन, इन्वायरमेंटली सेंसिटिव एरिया। देखिए, जब हम कोई भी इवेंट ऑर्गेनाइज करते हैं, जो हमारा पूरा जो टॉपिक ऑफ डिस्कशन है जो हम इस टाइम डिस्कस कर रहे हैं, उसमें हमारा सिर्फ एक ही एजेंडा है और वो ये है कि हम कोई ऐसा काम नहीं करेंगे कि जिससे कि हमारा बैड इमेज क्रिएट हो। अब रेगुलेशंस में भी क्या है कि आपने किसी रूल्स रेगुलेशंस की वायोलेशन नहीं करनी। लोकेशन की अगर हम बात करेंगे तो आपने पूरी कोशिश करनी है कि आप उसकी जो इन्वायरमेंट है, जो इसका इकोसिस्टम है, वहाँ पर अगर किसी किस्म की आपकी कोई प्लांटेशन है उसको आप डिस्टर्ब नहीं करेंगे। सिमिलरली जब आप अपना इवेंट ऑर्गेनाइज कर रहे होंगे तो आपने इस बात को मेक श्योर करना है कि आप इन्वायरमेंट के अगेंस्ट कोई काम नहीं करेंगे। आप कोई ऐसा काम नहीं करेंगे कि जिससे आपके जो इन्वायरमेंट है वो डिस्टर्ब हो, आपका जो इकोसिस्टम है वो डिस्टर्ब हो, या पीपल हैव अ बैड इमेज कि जी आपने यहाँ पर पोल्यूशन क्रिएट की, आपने यहाँ पर जो है वेस्ट क्रिएट किया, या आपने हमारी जो सी नेचुरल जो एक इकोसिस्टम था उसको आपने डिस्टर्ब किया। इस बात का आपको है मालूम होना चाहिए कि अगर आप इसमें से कोई भी ऐसा काम करेंगे तो इसका मतलब है कि आपने कहीं ना कहीं किसी ना किसी कानून की खिलाफ वर्जी की है, और हो सकता है कि उस खिलाफ वर्जी की वजह से आपके लिए इश्यूज़ अराइज हों। एक्सेसिबिलिटी, ट्रैफिक मैनेजमेंट, पार्किंग, देखिए आपने मेक श्योर करना होता है कि जो लोग आपके इवेंट में आ रहे हैं वो आराम से आसानी से वहाँ तक पहुँच सकें। जब कोई भी इवेंट होता है तो नेचुरली रोड्स पे प्रेशर आता है, ट्रैफिक एक ख़ास डायरेक्शन में मूव कर रही होती है, ट्रैफिक मैनेजमेंट में इश्यूज आ सकते हैं। फिर इस तरह ये है कि जो लोग पार्टिसिपेट कर रहे हैं किसी इवेंट में, नेचुरली वो जो ट्रांसपोर्ट यूज़ कर रहे हैं उसकी प्रॉपर पार्किंग, आइदर इट्स अ कार, इट्स अ पब्लिक ट्रांसपोर्ट, और आपके प्राइवेट व्हीकल्स हैं या आपके इवेंट्स रिलेटेड व्हीकल्स हैं, आप उसके लिए डिजिग्नेटेड पार्किंग बनाएं,
प्रॉपर पार्किंग लॉट्स क्रिएट करें, लोगों को मैनेज करें, उनको अरेंज पार्किंग दें और सिमिलरली उनको एजुकेट करें कि आपका ट्रैफिक प्लान क्या है। अदरवाइज अगर आप ये सब नहीं करेंगे तो फिर एक मिसमैनेजमेंट होगी, लोग जो आपके इवेंट्स में पार्टिसिपेट करने के लिए आ रहे हैं, जब उनको प्रॉपर ट्रैफिक मैनेजमेंट नहीं मिलेगी, पार्किंग स्पेस नहीं मिलेगी, दे विल नॉट हैव अ गुड आइडिया अबाउट यूर इवेंट। बिल्डिंग मटेरियल यूटिलाइज पोजेस रिस्क रेगुलेशंस। देखिए इसी तरह जब आप कोई बिल्डिंग यूज कर रहे हैं, बाज़ात इवेंट की नेचर के हिसाब से हमें उसमें कोई मॉडिफिकेशन करनी पड़ती है। हो सकता है हम कोई वहाँ पर स्टेज क्रिएट कर रहे हैं, कोई डाइस बना रहे हैं, हम कुछ उसमें थोड़ी बहुत चेंजेस कर रहे हैं, तो वहाँ पर आपने इस चीज़ को मेक श्योर करना है। ये नहीं है कि अगर आप किसी बिल्डिंग में या बिल्डिंग मटेरियल को यूज़ कर रहे हैं तो वहाँ पर आप उसको इस तरह यूज़ करें कि जहाँ पर के किसी भी किस्म के कानून की खिलाफ वर्जी हो रही हो। फिर उसके बाद एक और चीज़, साइज ऑफ द वेन्यू, द लार्जर द वेन्यू द मोर रेगुलेशंस मे बी इम्पोज्ड। देखें जितना बड़ा इवेंट होगा उतने ही ज़्यादा उसमें रूल्स रेगुलेशंस अप्लाई होंगे। छोटा इवेंट है तो हो सकता है आपको बहुत सारी रूल रेगुलेशन से एग्जेम्पशन मिल जाए, लेकिन बड़े इवेंट में जितना बड़ा रिस्क फैक्टर है उतने ही ज़्यादा फिर उस पर रूल्स रेगुलेशन अप्लाई होते हैं। तो आपने कोशिश करनी है कि अगर आप बहुत बड़ा इवेंट ऑर्गेनाइज कर रहे हैं तो फिर आप उन सारे रूल रेगुलेशंस को फॉलो करें, उन लोगों को कॉन्फिडेंस मिलें ताकि कल को आपका जो इवेंट है वो किसी किस्म का कोई प्रॉब्लम का बायस ना बन सके। द फंक्शनल रिक्वायरमेंट्स ऑफ इवेंट डिज़ाइन। अब यह है कि फंक्शनल रिक्वायरमेंट्स क्या है। आप एक इवेंट डिज़ाइन करना चाह रहे हैं तो आपके जो फंक्शनल पॉइंट ऑफ व्यू से, आपके ऑपरेशनल पॉइंट ऑफ व्यू से, एग्जीक्यूशन पॉइंट ऑफ व्यू से आपकी क्या क्या रिक्वायरमेंट्स बनती है। देखिए पहली चीज़ जो सी अट्रैक्टिवनेस। हम सब की कोशिश होती है कि जब हम कोई भी इवेंट अरेंज करें द इवेंट शुड बी अट्रैक्टिव, अट्रैक्टिव फॉर द पार्टिसिपेंट्स, अट्रैक्टिव फॉर द व्यूअर्स, दोज हु आर कमिंग दे इंजॉय एंड दे अप्रिशिएट द इवेंट्स। अब उसके लिए आप उसको अट्रैक्टिवनेस बनाएंगे, क्योंकि अगर अट्रैक्टिवनेस नहीं होगा पीपल विल नॉट पार्टिसिपेट, पीपल विल नॉट गिव द ड्यू वेटेज टू योर इवेंट और आपके जो नंबर ऑफ पार्टिसिपेंट्स हैं वो आपकी एक्सपेक्टेशंस के मुताबिक नहीं होंगे। इसी तरह फंक्शनैलिटी कि आपका जो इवेंट्स जो हैं उसमें जो आपका जो डिज़ाइन पॉइंट ऑफ व्यू से उसमें कोई ना कोई फंक्शनैलिटी होनी चाहिए। देखिए अट्रैक्टिवनेस होगी, फंक्शनैलिटी होगी तो तभी आपका इवेंट जो है वो अच्छा इवेंट होगा। अदरवाइज पीपल, वाई द पीपल विल कम एंड ज्वाइन इन योर इवेंट्स। इसके अलावा एक और चीज़ है कि थीम, जो हमने पहले भी डिस्कस किया है कि आपके इवेंट्स का कोई ना कोई थीम होना चाहिए कि आपने उसको कैसे डिज़ाइन पॉइंट ऑफ व्यू से आप क्या थीम क्रिएट करना चाह रहे हैं। और इवेंट की जब भी बात आती है तो सबसे ज़्यादा जो डिस्कशन होती है वो थीम पर ही होती है कि आपका थीम क्या है। एंड पीपल ऑलवेज ब्रिंग वेरी इनोवेटिव आइडियाज, वी कैन डू, वी कैन अरेंज दिस सॉर्ट ऑफ द थीम। लेकिन थीम जो है वो आपके मैच करना चाहिए आपकी जो ऑब्जेक्टिव्स हैं उसके साथ, आपके टारगेट मार्केट के साथ। एंड देर आर सो मैनी फैक्टर्स दैट ऑल्सो रिलेटेड विद द थीम्स। देखिए अगर आपका थीम जो है एग्जीक्यूटेबल नहीं है, अगर आपका थीम ऐसा है जिसको आप प्रॉपरली उसको मैनेज नहीं कर सकते, तो फिर अगेन देर आर सो मैनी इश्यूज एंड प्रॉब्लम्स दैट कैन अराइज। सिमिलरली एक और चीज़ जो सी है, द फंक्शनल रिक्वायरमेंट्स ऑफ इवेंट डिज़ाइन पॉइंट ऑफ व्यू, इन्हांसमेंट ऑफ परफॉर्मेंस। आपने पूरी कोशिश करनी होती है कि आपकी जो भी परफॉर्मेंस का लेवल है आप उसको मज़ीद इम्प्रूव करें। देखें देर इज़ नो लिमिट, देर इज़ ऑलवेज रूम फॉर इम्प्रूवमेंट, दिस इज़ अ वेरी कॉमन सेइंग, वी ऑल नोज। जितना भी अच्छा काम कर लिया जाए उसमें मज़ीद बेहतरी की गुंजाइश होती है। तो यहाँ पे भी यह कि जब आप कोई इवेंट ऑर्गेनाइज करने जा रहे हैं तो आप कोशिश करें कि उसको आप ज़्यादा से ज़्यादा उसकी उसको इम्प्रूव कर सकें, उस जिसको हम कह रहे हैं इन्हांसमेंट ऑफ परफॉर्मेंस। फिर एक्सपीरियंस, देखें आपका
कोई भी है इवेंट जब आप ऑर्गेनाइज करने जा रहे हैं, तो आप कितने एक्सपीरियंस्ड, क्या आपने इससे पहले इस किस्म के इवेंट ऑर्गेनाइज किए हैं, क्या आपको एक्सपीरियंस है, और आप अपने एक्सपीरियंस को किस तरह उसके अंदर इनकॉर्पोरेट कर रहे हैं। ये सारी चीज़ें जो सी हैं ये बहुत इम्पोर्टेंट हैं और आपने इनका ख्याल रखना है। अब हम इन सारों को वन बाई वन करके थोड़ी सी हम इसकी डिटेल्स में जाते हैं। अट्रैक्टिवनेस मीन्स इवेंट हिस्ट्री। देखिए हर इवेंट की एक कोई ना कोई हिस्ट्री होती है। ओलंपिक्स को देखें, ओलंपिक्स की एक बाकायदा हिस्ट्री है, ये कैसे ओलंपिक स्टार्ट हुए, स्पेशली जो मॉडर्न एरा के जो ओलंपिक्स हैं इनकी क्या हिस्ट्री है, ये यूनान से कैसे हैं इन्होंने इनके स्टार्ट लिया, और अभी किस तरह हर कंट्री की ख्वाहिश ये है कि किस तरह उसको ओलंपिक्स की मेज़बानी मिल जाए। तो हर इवेंट की कोई ना कोई हिस्ट्री होती है, आप उसको इनकॉर्पोरेट करें कि क्यों इवेंट ऑर्गेनाइज किया जाता है और इसमें ऐसी क्या अट्रैक्टिवनेस है। इवेंट लोकेशन एंड अदर इम्पॉर्टेंट फैक्टर कि आपका जो इवेंट है उसकी लोकेशन क्या है। जितनी अच्छी लोकेशन होगी, जितनी अप्रोचेबल लोकेशन होगी, जितनी इजी एक्सेस होगी, उतने ही आपका यानी कि नंबर ऑफ पार्टिसिपेंट्स आपके इंक्रीज हो सकते हैं। जब नंबर ऑफ पार्टिसिपेंट्स इंक्रीज होंगे तो नेचुरली यू हैव अ सक्सेसफुल इवेंट। फिर इसी तरह इवेंट ऑडियंस, हमने इस पर काफ़ी डिस्कशन की है, फिर आपको बताना चाहूँगा कि आपको बखूबी अंदाज़ा होना चाहिए कि आपके ऑडियंस कौन है। देखिए अगर आप कोई बात भी कर रहे हैं, अगर आपको ये नहीं मालूम कि आपके ऑडियंस किस लेवल के हैं और वो कौन है, तो शायद आप अच्छे तरीके से बात भी ना कर सकें। तो यहाँ भी आपको ये मालूम होना चाहिए कि आपके इवेंट ऑडियंस कौन है। फिर उसके बाद इवेंट ट्रांसपोर्ट एंड पार्किंग, आपके वहाँ पर ये सारी फैसिलिटीज़ होनी चाहिए कि जहाँ पर लोग आराम से पार्क कर सकें, सेफ सिक्योर इन्वायरमेंट में वो अपनी गाड़ी को छोड़ के जा सकें, और आपकी जो पार्किंग है जितनी अच्छी फैसिलिटीज़ होगी उतना ही चांसेस हैं कि आपके नंबर ऑफ़ पार्टिसिपेंट्स जो से वो ज़्यादा से ज़्यादा विजिट करेंगे, और जब आपके नंबर ऑफ़ विजिट्स ज़्यादा होंगे तो दैट मीन्स कि यू हैव अ सक्सेसफुल इवेंट रिगार्डलेस कि आपका इवेंट किससे रिलेटेड है। फिर उसके अलावा इवेंट टाइमिंग, अगेन आई थिंक इट्स वेरी इंपॉर्टेंट। आपका जो इवेंट टाइमिंग है, आपका कौन सा साल के किन दिनों में कर रहे हैं, आपने हफ्ते के कौन से दिन चूज़ किए हैं, आपने उस दिन की कौन सा टाइम चूज़ किया है। देखिए अगर आपका इवेंट वीकेंड पर आ रहा है या वीकडेज में आ रहा है, इससे बहुत फ़र्क पड़ता है। आपकी जो टाइमिंग जो है वो डे टाइम में है कि इवनिंग है, इवनिंग में भी इवनिंग में है कि लेट नाइट है, ये सारे जितने भी हैं कि आपकी इवेंट टाइमिंग जो है अगेन एन इम्पॉर्टेंट फैक्टर फॉर द अट्रैक्शन पॉइंट ऑफ व्यू। अगर आप इन सारी चीज़ों का ख्याल रखते हैं, जहाँ भी कि आप अपने इवेंट की हिस्ट्री को आप हाईलाइट कर रहे हैं, आप अपनी इवेंट की लोकेशन जो सी आपने सेलेक्ट की है वो बहुत अच्छी है, इजी एक्सेसिबल है विद लॉट ऑफ फैसिलिटीज़, फिर इस तरह आपका इवेंट ऑडियंस कौन है, फिर आपने इवेंट ट्रांसपोर्ट और पैकिंग के लिए पार्किंग के लिए आपने क्या अरेंजमेंट किया है, फिर उसके अलावा आपके इवेंट की टाइमिंग क्या है, तो ये सारी चीज़ें जो सी हैं ये मैटर करती हैं किसके लिए, कि आपके इवेंट को अट्रैक्टिवनेस बनाने के लिए। फिर उसके बाद हम फंक्शनैलिटी की बात करेंगे, इंक्लूड्स फैक्टर्स सच एज कॉन्फिगरेशन, डायमेंशंस, सीलिंग हाइट्स एंड कैपेसिटी। देखिए ये सारी चीज़ें जो सी आपकी फंक्शनैलिटी से रिलेटेड हैं, कि जिसमें आप ये देखते हैं कि जी डायमेंशंस क्या होंगी, आपकी सीलिंग की हाइट्स कितनी है, आपकी कैपेसिटी कितनी है, ये सारे आपके फंक्शनैलिटी से रिलेटेड इश्यूज़ हैं। और हमें मालूम है कि इन सारों से बहुत ज़्यादा फ़र्क पड़ता है। कैपेसिटी अगर जितनी ज़्यादा होगी उतनी ज़्यादा लोगों को ऑपरेट करेंगे, उतने ज़्यादा लोग जो हैं वो पार्टिसिपेट करेंगे। सीलिंग हाइट से आपको पता चलता है कि जी आपकी कितनी है, ताकि लोगों ने उसके अंदर किसी किस्म का भी कोई काम करवाना है, अरेंजमेंट करना है, उसका डेकोर है, जितनी ज़्यादा सीलिंग हाइट होगी उतना उनके लिए आसानी हो जाएगी। अगर किसी वजह से सीलिंग हाइट जो सी है वो बहुत ज़्यादा नहीं है, तो इवन उनको मालूम हो और वो उसके मुताबिक उसको यानी प्लान कर सके। फिर इसी तरह एक और चीज़ है, इन्हांसमेंट ऑफ परफॉर्मेंस एंड एक्सपीरियंस। अल्टीमेट ऑब्जेक्टिव क्या है कि आपने अपने परफॉर्मेंस को इम्प्रूव करना होता है और अपने और आपने अपने एक्सपीरियंसेस को यानी कि बेहतर करना होता है। इंश्योरिंग दैट द इवेंट फुलफिल्स स्टेक होल्डर ऑब्लिगेशंस, एक और आपका जो ऑब्जेक्टिव है
कि आप जब इवेंट ऑर्गेनाइज करने जा रहे हैं, आपका कोई सर्टन ऑब्जेक्टिव होता है और वो जो ऑब्जेक्टिव जो है वो आपके स्टेक होल्डर के साथ मैच करें और आपके स्टेक होल्डर उसको अप्रिशिएट करें। किस चीज़ को अप्रिशिएट करें कि आपने एक अच्छा इवेंट किया जो कि आपके ऑर्गेनाइजेशन और आपके ब्रांड के साथ मैच कर रहे हैं और वो उसका एक पॉजिटिव इमेज क्रिएट कर रहे हैं। इसी तरह फुलफिलिंग फंक्शनल रिक्वायरमेंट्स फॉर फैसिलिटीज़ वेन्यूज़, उसमें क्या टाइप्स ऑफ वेन्यूज़, होटल, कन्वेंशन सेंटर्स, कॉन्फ्रेंस सेंटर्स एक्सेट्रा। उसने बताया कि टाइप्स ऑफ वेन्यूज़ में कौन कौन से आते हैं और ये कितना इम्पोर्टेंट है। फिर साइट इंस्पेक्शन, कि आपको रिकमेंड किया जा रहा है कि जब आप कोई भी इवेंट ऑर्गेनाइज करने जा रहे हों तो आप उसकी साइट इंस्पेक्शन ज़रूर करें, देखें कि इन रियलिटी आपके वहाँ पर साइट किस किस्म की है और इन अदर वर्ड्स के आपकी ग्राउंड रियलिटीज़ क्या है। ये ना हो कि आप समझ रहे हो कि सब कुछ बहुत अच्छा है लेकिन एक्चुअली सब कुछ अच्छा ना हो, या जैसे आपने सोचा था कि साइट वैसी है वैसी ना हो, तो आपके लिए बहुत सारे इश्यूज़ अराइज हो सकते हैं ड्यूरिंग द इवेंट। साइट सिलेक्शन, लोकेशन, अवेलेबल वेन्यूज़, फिर वही है कि जी साइट सिलेक्शन आप कैसे करेंगे, आप पहले अपनी जो आपकी टारगेट मार्केट साथ मैच करती हुई कोई भी साइट है उनको आप कंसीडर करेंगे, आप अवेलेबल वेन्यूज़ को देखेंगे, उनका कंपैरिजन करेंगे, उनके रेट्स देखेंगे, अवेलेबिलिटी देखेंगे, टाइमिंग देखेंगे, अप्रोच देखेंगे, फैसिलिटीज़ देखेंगे और उसके बाद आप एक स्पेसिफिक वेन्यूज़ को सिलेक्ट करेंगे। देखिए, अगर आपने साइट सिलेक्शन करनी है तो आपने किन बातों का ख्याल रखना है। नंबर वन, इवेंट हिस्ट्री, आपका जो इवेंट है उसकी हिस्ट्री क्या है। देखिए, कुछ इवेंट जो से होते हैं वो यानी कि रिलीजियस पॉइंट ऑफ व्यू से बहुत इंपॉर्टेंट होते हैं, कुछ इवेंट जो से हैं वो पॉलिटिकल होते हैं, कुछ इवेंट आपके कमर्शियल होते हैं, कुछ इवेंट आपके कॉर्पोरेट इमेज के लिए होते हैं, कुछ इवेंट आपके ऑर्गेनाइजेशंस की तरफ से होते हैं। तो ये बहुत ज़रूरी है कि आपको इवेंट की हिस्ट्री बताओ ताकि आप उसको समझ सकें और उसको इनकॉर्पोरेट कर सकें अपने इवेंट में। वेन्यू हिस्ट्री एंड रेपुटेशन, सिमिलरली जो वेन्यूज़ जो से हैं वो बहुत इंपॉर्टेंट है कि आप कहाँ पर कर रहे हैं और उसकी रेपुटेशन क्या है। जैसे कुछ वेन्यूज़ जो से हैं उनको हम बहुत अच्छा समझते हैं, कुछ वेन्यूज के मुतालिक हमारा ये ख्याल होता है कि इतना अच्छा वेन्यू नहीं है, और स्पेशली फॉर द इवेंट पॉइंट ऑफ व्यू। लोकेशन, अगेन आपकी लोकेशन क्या है, क्योंकि नेचुरली लोगों ने मूव करना है, उनको डायरेक्शन चाहिए, तो आपकी लोकेशन कहाँ पर लोकेटेड है ये भी इम्पॉर्टेंट है। फिर उसके अलावा आपके बजट्स, देखें जितने ज़्यादा आपके पास बजट्स होंगे, फंडिंग होगी, आपके पास रिसोर्सेज होंगे, उतने ही चांसेस है कि आप एक अच्छा फंक्शन अरेंज कर सकें। लेकिन अगर आपके पास कुछ सी किस्म का भी कोई कंस्ट्रेंट है, आपके पास फंड्स अवेलेबल नहीं है, तो फिर आपको कॉम्प्रोमाइज़ करना पड़ेगा और आप अपना इवेंट उसी तरह अरेंज करेंगे जिस तरह के आपके पास फंड्स या रिसोर्सेज की अवेलेबिलिटी है। फिर इससे आगे चलते हैं और देखते हैं कि डेकोर एंड फर्निशिंग में हम क्या बात करना चाह रहे हैं। देखिए, हमें मालूम है कि डेकोर और फर्निशिंग इवेंट पॉइंट ऑफ व्यू से कितनी इंपॉर्टेंट है, लेकिन यहाँ पर हम पहले ये समझने की कोशिश करेंगे कि डेकोर में इंक्लूड प्रॉप्स, बैकड्रॉप्स, लाइटिंग एंड बैलून्स। डेकोर होता क्या है, आपकी वो जो है प्रीमिसेस है उसको आपने कैसे उसको डेकोरेट किया हुआ है, उसके लिए हम कभी प्रॉप्स यूज़ करते हैं, कभी हम बैकड्रॉप्स यूज़ करते हैं, कभी हम लाइटिंग से कोई इम्पैक्ट क्रिएट करने की कोशिश करते हैं, और कभी हम डिफरेंट कलर्स के बैलून्स विद मैसेजेस और विदाउट मैसेजेस हम उनको यूज़ करते हैं। अब ये सारी चीज़ें हम क्यों करते हैं, हम एक्चुअली वी वांट टू क्रिएट अ नाइस डेकोर, और हम ये समझते हैं कि अगर हम इन सारी चीज़ों को अच्छे कम्बिनेशन में यूज़ करेंगे वी आर एबल टू क्रिएट अ नाइस डेकोर। उसके अलावा यूज टू री इन्फोर्स द थीम एंड एड टू द एटमोसफियर ऑफ द इवेंट। फिर उसके अलावा जो डेकोर जो होता है वो आपके थीम को भी सपोर्ट करता है। अगर आपका थीम और डेकोर जो है वो आपका इंटरलिंक हो, तो यकीन माने कि आपका जो इमेज है, आपका इम्पेक्ट जो है वो मैनीफोल्ड हो जाता है। इसी तरह एक और चीज़ जो सी है, वी हैव टू रूल्स। द फर्स्ट रूल इज़ बी कंसिस्टेंट एंड द सेकेंड इज़ यूज़ द स्पेस।
हम बात कर रहे हैं डेकोर की, हम बात कर रहे हैं फर्निशिंग की, तो वहाँ पर उसने कहा कि जी एक तो ये बात है कि बी कंसिस्टेंट कि आपकी जो चीज़ें हैं वो आपस में इंटरलिंक होनी चाहिए, ये नहीं कि जैसे उर्दू का मुहावरा है कि कहीं की ईंट कहीं का रोड़ा, बांध मंती ने कुंभा जोड़ा, कि आपने पता चले कि डिफरेंट चीज़ों को कंबाइन करके कुछ बनाने की कोशिश की है लेकिन उनमें कोई कंसिस्टेंसी नहीं है, कोई उनमें वो इंटरलेशनशिप नहीं है। अगर आप ऐसी चीज़ करेंगे तो फिर वो एक यानी कि अच्छा इमेज क्रिएट नहीं करेगा। इस तरह यूज स्पेस, देखें आपने अपनी जो स्पेस होती है उसको नाइसली यूज़ करना होता है, उसका जो लेआउट है, उसकी जो अरेंजमेंट है, उसका जो फ्लोर प्लान्स हैं, उसमें जो फैसिलिटीज़ हैं, ये सारी मैटर करती हैं कि आपके पास स्पेस कितनी है और उसको आपने कैसे यूज़ किया। तो डेकोर एंड फर्निशिंग पॉइंट ऑफ व्यू से उसने बड़ा सिंपल सी बात कर दी कि ये टू रूल्स हैं। पहला रूल जो अप्लाई होता है कि जी बी कंसिस्टेंट, सेकंड इज यूज दी स्पेस। फिर डेकोर एंड फर्निशिंग में एक और चीज़ है जिसको हम कहते हैं एटमॉस्फेयर। आपने ओवरऑल आपने एक पॉजिटिव एटमॉस्फेयर क्रिएट करना होता है कि जहाँ पर लोग ना सिर्फ इंजॉय करें बल्कि वो अप्रिशिएट भी करें। अब ये जो एटमॉस्फेयर है इसको कैसे अरेंज किया जा सकता है, इट्स ऑल डिपेंड इफ़ यू फॉलो दी एस्थेटिक सेंस, इफ़ यू फॉलो द रूल्स रेगुलेशंस, इफ़ यू फॉलो द सेफ्टी सिक्योरिटी, देन डेफिनेटली यू आर एबल टू क्रिएट सुटेबल एटमॉस्फेयर फॉर योर ब्रांड और ऑर्गेनाइजेशन। फ्लोर प्लान एंड स्पेस मैनेजमेंट वी ऑल डिस्कस अर्लियर बट नाउ वी आर गोइंग इन टू द डिटेल। द फर्स्ट वन इज यूज द फ्लोर प्लान एज द फाउंडेशन ऑफ द इवेंट डिजाइन। देखिए फ्लोर प्लान्स के बगैर तो कुछ भी नहीं है। आप वैसे कोई आप ना इवेंट एग्जीक्यूट कर सकते हैं ना किसी को बता सकते हैं। तो पहली चीज़ ये कि आप पेपर के ऊपर ड्रॉ करें कि आपके किस जगह पर क्या होगा, उनके साइजेस क्या होंगे, उनके डायमेंशंस क्या होंगी, उनके डायरेक्शंस क्या होंगे और आप उसको कैसे डिज़ाइन करेंगे। अब ये सारी चीज़ें जो सी हैं ये बहुत इंपॉर्टेंट है फ्रॉम फ्लोर प्लान एंड स्पेस मैनेजमेंट पॉइंट ऑफ व्यू से। फ्लो हाउ द पीपल विल मूव, किस डायरेक्शन में लोग जाएंगे मूव करेंगे, द मूवमेंट ऑफ गेस्ट और अटेंडीज विद इन द इवेंट एनवायरमेंट, यानी कि लोग कहाँ से एंटर हुए हैं, वो कौन से डायरेक्शन में जाएंगे, कहाँ से टर्न लेंगे, फिर किधर जाएंगे। आपने कोशिश करना होता है कि आपने उसका जो पाथ है फ्लो है वो ऐसे बनाया हो कि आपका अगर कोई पार्टिसिपेंट या गेस्ट जो है अगर वो उसको फॉलो करे तो वो थ्रू आउट द होल इवेंट उसको विजिट कर सके। ये नहीं है कि आपने पाथ ऐसे दिया है या आपने फ्लो डायग्राम इस किस्म की बनाई है जिसमें वो एक लिमिटेड एरिया में ही मूव करता रहे और उन्हीं शॉपकीपर्स को उसका रिस्पांस आए और बाकी जो है वो सारे आपके डेड एंड्स हों। लाइटिंग अनदर इम्पॉर्टेंट फैक्टर, लाइट से हम बहुत सारा इम्पैक्ट क्रिएट कर सकते हैं। इन्हांसेस एम्बियंस एंड ट्रांजिशन स्पेस। देखें लाइट्स जो सी हैं वो बहुत इम्पॉर्टेंट है। आजकल लाइटिंग के पूरे पूरे एक्सपर्ट्स हैं जो आपको प्रोफेशनली बताते हैं कि आप लाइट्स को किस तरह यूज़ कर सकते हैं और उनके डिफरेंट यूज से आप क्या इम्पैक्ट क्रिएट कर सकते हैं। आए थोड़ी सी हम भी कोशिश करते हैं कि हम भी लाइटिंग को समझें। यूज अप लाइटिंग फॉर प्रॉप्स एंड फीचर्स, वो कह रहे हैं कि अप लाइटिंग आप कहाँ पर यूज़ करेंगे, जहाँ पर आपके पास प्रॉप्स हों, आपके पास फीचर्स हों। नेचुरली जब आप उनको ऊपर से लाइट डालेंगे तो इट विल गिव अ वेरी गुड इम्प्रेशन। डाउन लाइटिंग फॉर डेकोरेशंस, फूड एंड एंटरपीस सेंटर पीसेज, जो आपके सेंटर पीसेज हैं, आपके जो फूड है, जो डेकोरेशन है, उसको आपने डाउन लाइटिंग से आपने इल्यूमिनेट करना होता है, हाईलाइट करना होता है। तो ये सारी जो चीज़ें हैं ये बहुत इंपॉर्टेंट है और लाइटिंग से आप बहुत सारी इन्वायरमेंट क्रिएट कर सकते हैं। स्पेक्टेटर्स एंड अटेंडीज डू नॉट लाइक टू सिट इन ब्राइटनेस, वुड रादर सी ब्राइटनेस। ये इसने बड़ी पते की बात बताई है। इसने कहा है कि जी जो लोग होते हैं वो कभी भी ब्राइटनेस में या बहुत ज़्यादा लाइट में रहना पसंद नहीं करते और ये एक हकीकत है कि अगर रोशनी बहुत ज़्यादा भी हो तो वो भी हमारे लिए इरिटेटिंग होती है, इट विल नॉट गिव अ गुड इम्प्रेशन टू आवर आइज। तो वो ये है कि आपकी जो जगह है जब वहाँ पर लाइट कम हो लेकिन जो चीज़ आप देख रहे हैं वहाँ पर लाइट का होना बहुत ज़रूरी है।
अगेन ये आप ये समझ लें कि जो एक्सपर्ट्स हैं वो इस चीज़ पे बिलीव करते हैं कि स्पेक्टेटर्स एंड ट्रेंडीज डू नॉट लाइक टू सिट इन ब्राइटनेस, कि वो ज़्यादा रोशनी ब्राइटनेस को पसंद नहीं करते, तो उनको आप कम रोशनी या डिम लाइट में ही रखें। साइनेज एंड ऑडियो विजुअल एंड टेक्निकल इक्विपमेंट, ऑल इवेंट्स रिक्वायर्ड साइनेज। हमें मालूम है कि जितने भी इवेंट्स हैं वहाँ पर साइनेज की क्या इंपॉर्टेंस है, वो आपको बताते हैं कि कौन सी जगह कहाँ पर है, इस जगह पर आपको क्या मिल सकता है और इस जगह से यानी आपका क्या यानी लिंक है विद अदर इवेंट्स। रिस्क मैनेजमेंट साइंस, एक आपके रिस्क मैनेजमेंट साइंस होते हैं, फिर एक आपके इंफॉर्मेशन साइंस होते हैं, फिर उसके अलावा आपके डेकोरेटिव साइंस होते हैं। ब्रॉडली स्पीकिंग देर आर थ्री टाइप्स ऑफ साइंस, रिस्क मैनेजमेंट, इंफॉर्मेशन एंड डेकोरेटिव। लेट्स वी हैव अ लुक एट द डिटेल्स। स्क्योरिंग एंड इंस्टॉलिंग, डेकोर एंड फर्निशिंग, सेटअप, इम्प्लीमेंटिंग, इवेंट क्लोजिंग, दीज आर द इम्पॉर्टेंट स्टेजेस ऑफ एनी इवेंट। कि आप उसको सेटअप करते हैं, इम्प्लीमेंट करते हैं, उसके बाद आपने उसको क्लोज कर देना है। मोस्ट हैव एक्सलेंट कम्युनिकेशन एंड अप्रूवल ऑफ डेकोर प्लान। अगर जब आप कोई भी डेकोर प्लान बनाते हैं, अगर आप ये चाहते हैं कि आपको उसके अप्रूवल मिल जाए, तो यू नीड अ वेरी स्ट्रॉन्ग कम्युनिकेशन स्किल्स, के वेयर यू कैन विजुलाइज योर पार्टिसिपेंट्स के हाउ यू आर गोइंग टू डू। लेकिन जब चीज़ें बन जाती हैं फिर तो सबको समझ आ जाती है, लेकिन जो चीज़ प्लान की होती है, जो चीज़ पेपर की होती है, पेपर के ऊपर होती है, उसको समझना, उसको एग्जीक्यूट करना, ये एक असल टास्क है। अदरवाइज जब चीज़ें बन जाती हैं फिर तो उसको कॉपी करना, उसको समझना, वो तो कोई मुश्किल बात नहीं है, वो तो एक लेमैन भी कर सकता है। थ्री फंक्शंस ऑफ साइनेज हमने बात की, तो साइनेज में आपके तीन तरह के साइनेज आते हैं। फर्स्ट वन इज आइडेंटिफिकेशन साइंस। अब आइडेंटिफिकेशन साइंस का रोल क्या है, कि यूज टू आइडेंटिफाई इवेंट्स नेम एंड प्लेसेस एंड फीचर्स विद इन द इवेंट। ये आपको क्या करते हैं, ये आपको आइडेंटिफाई करते हैं इवेंट्स के नेम, प्लेसेस और फीचर विद इन द इवेंट्स। फिर उसके अलावा फॉर एग्जांपल मीटिंग और कॉन्फ्रेंस नेम एंड सेशन नेम, कि भाई ये इवेंट कौन सा है, इसकी क्या है, इसकी डिटेल्स क्या है, तो इस किस्म की जितनी भी है इसको हम कहते हैं जी आइडेंटिफिकेशन साइन। फिर नंबर टू पे जो है आपका आता है इंफॉर्मेशनल साइन। इंफॉर्मेशनल साइंस कौन से होते हैं, कि प्रोवाइड बैकग्राउंड डेटा ऑफ इंफॉर्मेशन, जो आपको इंफॉर्मेशन देते हैं, आपको बैकग्राउंड डेटा इंफॉर्मेशन देते हैं, उनको हम कहते हैं इंफॉर्मेशनल साइन। फॉर एग्जांपल साइन एडवाइजिंग अ कैंसिलेशन ऑफ ए सेशन। जैसे किसी भी इवेंट में अगर कोई सेशन कैंसिल हो गया है तो उसके लिए भी जब आपको इन्फॉर्म करेंगे, कोई आपके लिए साइन डिवेलप करेंगे, तो उसको हम कहेंगे कि इंफॉर्मेशनल साइन। नंबर थ्री पे अब हम बात करेंगे फंक्शंस ऑफ साइनेज में डायरेक्शनल साइन। अब डायरेक्शनल साइंस कौन से होते हैं, कि असिस्ट अटेंडीज टू मूव थ्रू आउट द फैसिलिटीज। देखिए मुझे कैसे पता चलेगा कि सपोज मुझे भूख लगी, मुझे कैसे पता चलेगा कि मुझे खाने की चीज़ें या टक शॉप या रेस्टोरेंट या होटल, वो मुझे कहाँ से मिलेगा। सिमिलरली मुझे कोई और इन्फॉर्मेशन चाहिए, मुझे जो मैनेजमेंट है उनसे कुछ चीज़ डिस्कस करनी है, मेरे कोई इश्यूज हैं, मैं ये चाहता हूँ कि मैनेजमेंट कमेटी जो उनसे उससे मेरी मुलाकात हो जाए। अब मुझे कैसे पता चलेगा कि मैनेजमेंट कमेटी कहाँ पर मौजूद है, उसके लिए मुझे डायरेक्शनल साइंस को फॉलो करना पड़ेगा, जो मुझे बताएंगे कि वेयर इज द मैनेजमेंट लाइज एंड वॉट आर द डायरेक्शन ऑफ देयर ऑफिस। इस तरह आपको मालूम होना चाहिए कि आपको डायरेक्शनल साइंस होते हैं। फॉर एग्जाम्पल पॉइंटिंग टू कॉन्फ्रेंस रूम्स यूजिंग एरोज और सिम्बल, ये आपको हेल्प करते हैं कि जी आपने किस डायरेक्शन में मूव करना है। इसी के साथ आज का लेक्चर यहाँ पर फिनिश करते हैं, और अगेन हमेशा की तरह मैं आपके साथ कुछ यानी कि बुक्स के रेफरेंस शेयर कर रहा हूँ। ये वो सारे रेफरेंसेस हैं जो हमने यूज़ किए थ्रू आउट इस कोर्स में और स्पेशली आज के लेक्चर के लिए, जहाँ से हमने इंफॉर्मेशन कलेक्ट की और आपके सामने एक लेक्चर की सूरत में प्रेजेंट की। फिर उसके बाद जाने से पहले हमेशा की तरह आपसे एक छोटी सी अच्छी बात करनी है, और आज की जो अच्छी बात है वो ये है कि एवरीथिंग कम्स इन टाइम टू हिम हु नोज हाउ टू वेट। देखिए बड़ी पते की बात की है, और पते की बात ये है कि देखिए हर चीज़ का एक वक्त होता है।
आपको जिन आपकी जो ख्वाहिशात हैं, जो चीज़ें आप हासिल करना चाहते हैं, नेचुरली उनका कोई ना कोई वक़्त है, लेकिन अनफॉर्चुनेटली हमें उसका इल्म नहीं कि वो वक़्त कल भी आ सकता है, वो वक़्त हो सकता है अगले कई सालों तक ना आए। लेकिन यहाँ पर उसने कहा है कि जैसे उसने पहली बात कही कि हर चीज़ जो सी है वो अपने टाइम पर आती है। मिसाल के तौर पर अगर मैं ये कहता हूँ कि मुझे मैंगोज़ खाने हैं तो मुझे उसके लिए गर्मियों का वेट करना पड़ेगा, ये नहीं हो सकता है कि दिसंबर के महीने में मेरे लिए मैंगो दरख्त पर तैयार होकर आ जाए। सिमिलरली इफ़ यू वांट टू ईट ऑरेंजेस यू हैव टू वेट फॉर द विंटर। तो इन शॉर्ट कि एवरी थिंग्स कम इन टाइम्स एंड यू हैव टू वेट फॉर योर राइट टाइम। And if you can wait, definitely I will assure you कि you will be able to get whatever you want to get. इसी के साथ आपसे इजाज़त चाहूँगा, इंशाल्लाह फिर आपसे एक नए लेक्चर के साथ मुलाकात होगी। तब तक अपना ढेर सारा ख्याल रखिएगा। अल्लाह हाफिज़।